रिलैक्स। शूट। रेडी। हाँ जी सर, आपकी जो प्रॉब्लम थी उसके बारे में बताएं। ये जो पेन हुआ था आपको कैसे हुआ? सर अचानक ऐसे झटका सा लगा था मेरे को। एक्चुअली मैं प्रोफेशनल क्रिकेट खेलता हूँ। सो मतलब एक में अचानक से झटका लगा बैक में, हो गया समथिंग 15 से 20 दिन हो गया। अभी अचानक से झटका लगा था और यहाँ बैक में काफ़ी दर्द हो रहा। तो इसके लिए क्या क्या कराया आपने? मैंने फिलहाल तो आप ही के पास आया था, अभी 3-4 सेशन लिया है। इससे पहले काफ़ी रिलीफ है, 70 से 80% काफ़ी मतलब आराम हो गया। और डॉक्टर से मेडिसिन ली थी तो उन्होंने क्या बोला था? हालांकि एक जगह और दिखाया था, लेकिन उन्होंने 5-6 महीने के लिए बोला था वेट करने के लिए, लेकिन इतना कर नहीं सकता। फिर मैं वहाँ, मुझे उतना सही नहीं लगा, इसलिए मैं आपके पास आया था और यहाँ कराने के बाद काफ़ी आराम मिला। यहाँ पे आप कहाँ से आए थे? मैं पांडु नगर से। कैसे पता चला था आपको यहाँ के बारे में? इंस्टाग्राम में आपको वीडियो देखा था मैंने।